हेलो। भल्ला जी। हाँ जी। भल्ला जी, मैं अनूप बोल रहा हूँ उदयपुर से। मैंने आपकी वेबसाइट देखी थी, वन क्योर फॉर ऑल डिजीज। हाँ जी। तो मेरे को कुछ समस्या थी, तो मैं आपसे जानना चाह रहा था कि किस तरीके से मैं उसको आपके प्रोग्राम के थ्रू हल कर सकता हूँ। क्या समस्या है? भल्ला जी, मेरे को करीब 3 सालों से जबरदस्त छींकें आती हैं। मतलब दिन में 100 200 छींकें आती है, जिस वजह से मेरा मतलब पूरा रूटीन लाइफ जो है वो डिस्टर्ब हो गया है। मैंने आपका काफी सारी वाटर इनटेक, फ्लूइड इनटेक कितना है? पानी, चाय वगैरह सब कितना है? वाटर इनटेक तो मैं सुबह चाय लेता हूँ आधा कप, और खाने के साथ पानी ले लेता हूँ। कितना? 1 गिलास पानी लेता हूँ, स्टील का जो होता है, खाने के साथ हर खाने के सुबह। साथ? खाने के साथ उसके अलावा जब भी मैं काम करता हूँ तो साथ में एक वाटर बॉटल लेके बैठता हूँ, हम्म। 300 ml वाली। और हाँ जी। ऐसी मैं दिन में करीब 3-4 वाटर बॉटल खाली करता हूँ। 3-4 अ, वाटर बॉटल मतलब 3-4 लीटर? नहीं, 300 ml की एक बॉटल मान लें भल्ला जी, तो होगी करीब 1000 ml मान लो बॉटल से पानी। सॉरी, 300 ml की बॉटल है? छोटी वाली बॉटल आती है ना, छोटी वाली एकदम हाँ बिस्लेरी की बिल्कुल छोटी बॉटल, वो हाँ हाँ। ऐसी 2-3 पीता हूँ दिन में, छोटी बॉटल्स। और तो टोटल आपका फ्लूइड इनटेक इज अबाउट 1 लीटर? नहीं, 1 लीटर से ज्यादा होगा। अराउंड मैं मानता हूँ 2-2.5 लीटर होगा। ओके, मिल्क वगैरह भी है? शाम को चाय लेता हूँ, और रात को पानी भी। सोते समय मेरे को काफी प्यास लगती है, तो रात में 2-4 बार उठता हूँ, वहां पे भी पानी पीता हूँ। आप रात को 2-4 बार उठ के पानी पीते हैं? बहुत, मतलब रात में काफी, मतलब मुंह डिहाइड्रेटेड ही रहता है, ऐसा लगता है कि सारी देर प्यास लग रही है, मैं पानी पीता हूँ, इतनी प्यास, मतलब वो होता नहीं है, मजा नहीं आता फिर। फ्रूट्स वगैरह भी लेते हैं? क्या चीज? फ्रूट्स? फ्रूट्स? नहीं, ज्यादा फ्रूट्स नहीं लेता मैं, नहीं। और जूसेस? कुछ और कार्ड वगैरह रेगुलर लेते हैं? हेलो। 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 तो हेलो। आवाज आ रही है? हाँ जी। मैं बोल रहा हूँ कि हेलो। ये भी वाटर इनटेक में काउंट होती है? कौन सी चीज? जैसे तरी वाली सब्जियां और दाल, और ये भी तो वाटर इनटेक में ही काउंट होगा कि नहीं? होती है, बट अगर वो नॉर्मल है तो उसको छोड़ सकते हैं। बट अगर आप कुछ नॉर्मल से एक्स्ट्रा लेते हैं कि उसमें ज्यादा फ्लूइड है तो उसको काउंट कर सकते हैं। जैसे सांभर वगैरह हो गया, साउथ इंडियन हो गया, तो उसको काउंट करना पड़ेगा। हाँ, तो मुझे लगता है कि अगर 1 कटोरी दाल भी दें तो वो भी वाटर इनटेक में काउंट तो हुआ। नहीं, उसको छोड़ देते हैं, क्योंकि तो मैं जिस हिसाब से चलता हूँ ना उसमें अगर दाल में एक रीजनेबल टाइप की दाल है तो उसको छोड़ देते हैं। जैसे दाल हो गया या सब्जी हो गई ठीक तरी है। वाली, तो उसको छोड़ देते हैं। तो देखिए, आप दही वगैरह लेते हैं रेगुलरली? बीच में मैंने सोचा था, मुझे किसी ने कहा था कि दही रोज लेना चाहिए, उससे फायदा होता है, लेकिन मुझे कोई फायदा होता हुआ लगा नहीं। उल्टा मुझे लगता है शायद वर्स हो गया दही लेने से। हाँ, उससे वर्ष होता है। मिल्क प्रोडक्ट्स में कुछ नहीं ले रहे आप? मिल्क में मैं चाय लेता हूँ, ज्यादा कुछ नहीं। और कुछ नहीं? चाय पूरे दूध की होती है, थोड़ा सा ही डालते हैं चाय के लिए लाइक? नहीं, थोड़ा दूध, थोड़ा दूध, थोड़ा पानी। देखिए, पहली चीज तो है कि आपको रात को उठ रहे हैं और आपको मुंह सूख रहा है। हाँ। आपकी एज कितनी है? जी, एज कितनी है? मेरी एज है 31। और वेट? वेट 68। और हाइट? हाइट 5 फुट 7 इंच। इन डिटेल्स के हिसाब से तो आप क्या करें कि खाने के अलावा पानी पीना बंद कर दीजिए, चाय वगैरह भी बंद कर दीजिए। कोई भी ठीक है। लिक्विड लेते हैं वो बंद कर दीजिए, सिर्फ खाना खाते हुए 1 गिलास पानी पीजिए। स्टील वाला पी सकता हूँ या छोटा ग्लास पानी? हाँ, आप रोटी कितनी खाते हैं एक बारी में? 3 से 4। जी, 3-4? 3-4, हाँ। हाँ, स्टील वाला 1 गिलास पानी ले लीजिए। खाना खाते खाते बीच बीच में लेना शुरू लेते रहिए, खाने के साथ खत्म कर दीजिए। ठीक है। उसके अलावा कोई लिक्विड मत लीजिए, तो 4-5 दिन में आपको प्यास लगनी बंद हो जाएगी। तो पहला टारगेट तो है कि आप रात को जो उठ रहे हैं वो ना उठना पड़े। कल मैंने आपकी वीडियोस देखी थी, तो कल रात को मैंने कंट्रोल किया, मैंने बोला कल रात को पीऊंगा ही नहीं पानी। खाना पीने के बाद कल रात को मैंने नहीं पिया है पानी। हाँ जी। सुबह? अभी तक मैंने नहीं पिया है, मैंने आपको कॉल किया है, पानी पिया नहीं है मैंने अभी तक। मैंने वॉक रेस्ट का एक साइकिल किया था, उसके हम्म, बाद मैंने आपको कॉल किया है। ठीक है। वॉक रेस्ट 1 घंटा कर लीजिए, रात को भी सोने से पहले कर लीजिए। और तीसरा, खाने के साथ पानी लीजिए, तो आपको 3-4 दिन के अंदर प्यास लगनी बंद हो जाएगी। बाकी सारा पानी छोड़ दूं, चाय भी छोड़ दूं, सब हाँ कुछ हाँ, कर दूं? सारा लिक्विड छोड़ दीजिए। तो मतलब पहले तो मैं जनरली भल्ला जी दिन में 2 बार खाना खाता हूँ। एक बार सुबह खाता हूँ करीब 11 बजे के आसपास, और एक बार रात में खाता हूँ 9 बजे। तो इससे 2 गिलास पानी ही हुआ फिर।
अगर आप मैनेज कर सकते हैं तो 3 बार खाना शुरू कर दीजिए। मॉर्निंग में भी ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर के हिसाब से चलिए। अच्छा ठीक है, चलिए मैं ब्रेकफास्ट लंच और डिनर लेता हूँ, तो मुझे दिन में 3 गिलास पानी अलाउड है। हाँ जी। और ये कितने दिन तक, 5 दिनों में प्यास लगना रात में बंद हो जाएगी? हाँ, दिन में भी प्यास लगना बंद हो जाएगी, आपको मुंह में सलाइवा आना शुरू हो जाएगा। ओके ठीक ठीक है, है। तो मैं ये 5 दिन तक करता हूँ। हाँ जी, ये आप जब भी 5 दिन या 3 दिन, जितने दिनों, क्योंकि आपकी एज 31 है ना, तो शायद 2-3 दिन में आपको सलाइवा आना शुरू हो जाएगा। जब थोड़ा सा एक्सेसिव सलाइवा आना शुरू हो जाए ना, तभी फोन कर लीजिए, या फिर नेक्स्ट टारगेट ये रखिए कि उस दिन के बाद में। हेलो। हेलो, आवाज आ हाँ रही जी, है? आप एक्सेसिव हाँ एक्सेसिव सलाइवा के लिए कुछ बोल हाँ, रहे थे। एक्सेसिव सलाइवा होने लग जाए तो आप खाने से 1 घंटा पहले 1 गिलास पानी पीना शुरू कर दीजिए और खाने के साथ बंद कर दीजिए। 3 दिन वैसे करिए। पहले 3 दिन तो मैं खाने के साथ 1 गिलास लेता हूँ, जैसे ही एक्सेसिव सलाइवा बनने लगेगा 3-4 दिन बाद, तो खाने से 1 घंटा पहले ले लूंगा मैं हाँ पानी। जी, पानी का इंटेक उतना ही रहेगा, 3 गिलास। अच्छा अच्छा, मैं आपसे कुछ और सिम्टम डिस्कस कर सकता हूँ क्या, कि हाँ ओवर जी। द इयर्स मैंने क्या किया है? हाँ जी। भला जी, मुझे लगता है कि जब भी मुझे छींक आती है ना, तो हम्म। मेरे ब्रेन से कुछ एक फ्लूइड लीक होता है, ऐसा मुझे फील होता है, और जिसका मेटालिक टेस्ट होता है। उसके बाद मुझे छींकों का वो ऐसे मतलब काइंड ऑफ दौरा काइंड ऑफ चालू होता है। मैंने हम्म। कुछ रिसर्च करी तो उसमें था कि सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड करके एक चीज होती है, किसी सर, किसी के दिमाग। ये जी। नाम और टेक्निकलिटीज में कुछ नहीं रखा हुआ। ये फालतू की बकवास होती है, जितने भी ये रिसर्च वगैरह होते हैं, रिसर्च का कोई मीनिंग नहीं होता, ओके ओके। बिकॉज दैट लीड्स यू नोवेयर। आप चाहे जितने मर्जी जीन्स की बात कर लीजिए, जितने मर्जी नाम दे दीजिए। आप एक सर दर्द होता है, उसको माइग्रेन बोल दीजिए, उसको क्लस्टर पेन बोल दीजिए, उसको 36 नाम दे दीजिए, उससे कुछ सॉल्व तो होने नहीं वाला। सही बात है। तो और आज तक सर दर्द की दवा तो ऐसी बनी नहीं जिससे सर दर्द आपके रोज के रोज ना हो। नहीं, और यहाँ पे छींको की वो मुझे सिट्राजिन दे के पागल हो गया हूँ मैं। हाँ, तो सिट्राजिन वही लो, ना, ये सब सिट्राजिन लोग दे जो दे के पढ़े पागल। लिखे लोग हैं, जो आपको क्या जरूरत है इस रिसर्च को पढ़ने की। जो डॉक्टर्स बैठे हैं, जिनको आप पैसे देते हैं, उनका काम है वो पढ़ना, और अगर वो आपको सोल्यूशन नहीं दे पा रहे तो उसको खत्म कर दीजिए। स्टॉप सही रिलाइंग बात है। ऑन, स्टॉप गोइंग टू देम। आप ये जो करेंगे आप, आई थिंक लेस देन 15 डेज में आपकी चीखें बिल्कुल बंद हो जाएगी, आपको एक भी नहीं आएगी। ठीक है भला जी आपकी। सो आप इसको करिए, लेट्स सी हाउ, मतलब how it goes। ठीक है भला जी, तो मैं इसको अगले 3 से 4 दिन तक करता हूँ। हाँ खाने जी। के साथ पानी लूंगा, बाकी पानी इंटेक और कॉफी चाय सभी कुछ छोड़ रहा हूँ। हाँ अच्छा, जी, ठीक है। लेना देना हो सकता है इससे, वो भी छोड़ूं कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा? किससे? सिगरेट स्मोकिंग सिगरेट स्मोकिंग भी कितना करते हैं आप? दिन में 1 या 2। सिगरेट्स? जी। तो वो भी छोड़ दीजिए, वो तो ज्यादा मुश्किल काम नहीं है। हाँ चलिए ठीक है, वो भी अभी मैं इन 4-5 दिनों में छोड़ हम्म। देता हूँ। और फिर मैं एक बार ये साइकिल खाने के साथ 3 गिलास वाला साइकिल करने के बाद आपको दोबारा 5 दिन में कॉल कर सकता हूँ? हाँ, एनी टाइम आप बीच में भी कर सकते हैं। बीच में भी अगर आपको कुछ दिक्कत आ रही हो तो आप डिस्कस कर सकते हैं, उसका कोई ना कोई रास्ता भी ढूंढ लेंगे, सो दैट आप इस मतलब इस सिस्टम पर चल सकें। ठीक है भला जी, मैं आज से ये करना चालू कर रहा हूँ। मेरा मतलब लाइफ रूटीन जो है ना, काम वाम सब बिल्कुल परेशान हो चुका हूँ इस वजह से। मेरे आधे दिन के हफ्ते मतलब 2-3 दिन वेस्ट हो जाते हैं इस समस्या से। हाँ, और वैसे भी अदरवाइज भी जितने भी लोग होते हैं उनको भी थोड़ा सा, आप जिनसे मिले उनको भी डर रहता है कि उनको भी कोई प्रॉब्लम ना हो जाए, उनको भी थोड़ा सा। प्रॉब्लम ना हो जाए, लोग इरिटेटेड भी रहते हैं, और हम्म। मेरा भी दिमाग खराब रहता है अगर। बिल्कुल मैं इस चीज को करता हूँ, और थैंक यू वेरी मच। मैं इसको ट्राई करता हूँ, और ठीक मैं आपको अपडेटेड रखूंगा। ठीक राइट है जी, थैंक यू। राइट, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। हेलो। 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 हाँ जी। भला जी, अभी बात चल रही थी ना अपनी हाँ व्हाट्सएप जी। पे अनूप हाँ जी। वगैरह। मैंने कल रात से पानी पिया ही नहीं है, एक भी घूंट, 10 बजे के बाद। तो हाँ। आप बोले तो मैं 12 घंटा और कंट्रोल करूं अगले कल सुबह मतलब। तक। कल रात 10 बजे से मैंने पानी पिया नहीं है मैंने। हाँ, पर कल सुबह तक फिर नहीं पीना होगा ना। तो कल रात से आज रात 10 बजे तक 24 घंटा हो जाएगा ना? अब बोले तो 24 घंटा नहीं, तो ट्राई। 24 घंटे नहीं, वो करीब 36 घंटे का ही होता है, क्योंकि रात को ही एडजस्टमेंट होती है। तो जब आप आज डिहाइड्रेट करेंगे तो रात को फर्क पड़ना शुरू होगा आपको। अगर आप उस तरीके से करना चाहते हैं कीपिंग इन व्यू ये एज, तो आपको कोई दिक्कत तो वैसे होगी नहीं। आप स्ट्रेट अवे भी कर सकते हैं, उससे आपको 3-4 दिन में आराम हो जाएगा। मेरे को आज लग रहा है कि मुझे शायद छींके आने वाली है वापस, तो मेरा पूरा दिन चला जाएगा। तो अगर मैं ट्राई करता हूँ करने का, तो मैं जैसे खाना खा रहा हूँ तो उसके साथ पानी नहीं पीऊँ, खाना तो जैसा खाता हूँ वैसा खा सकता हूँ। हाँ, खाना खा सकते हैं वैसे। तो अगर मैं करना चालू करता हूँ कल से, तो मुझे कल सुबह तक पानी नहीं पीना होगा।
हाँ जी, हाँ जी। मैं कोशिश करता हूँ भला जी, अगर हाँ, होता है कोशिश हो करिए जाए। क्योंकि उससे आप पानी जब छोड़ेंगे ना तो अपने आप से भी एडजस्ट हो जाता है सब, मतलब 50-60% लोग तो बिना किसी दिक्कत के कर ही लेते हैं, तो आपका एज ग्रुप देखते हुए तो ज्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ, और अगर नहीं हो पाया तो मैं कम से कम पानी लूंगा बिल्कुल, या तो खाने के फिर साथ खाने बिल्कुल के कम। साथ ही ले लीजिएगा, फिर आपका सलाइवा आना शुरू हो जाएगा, तो एटलीस्ट आपका उससे बेसिकली दैट ऑल्सो इज ए काइंड ऑफ सिस्टम जिससे आपका ब्लड सर्कुलेशन या ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाता है। सो वो आपको और भी बहुत सी चीजों में हेल्प करेगा। ओके। तो इवन इफ इट टेक्स टाइम तो भी कोई बुराई नहीं है, क्योंकि खाने के साथ पानी पीना और उसके अलावा दूसरे तरीके से पानी पीना वो ओवरऑल भी हेल्थ में बहुत सी चीजों में हेल्प करता है। ओके, तो या तो मैं खाने के साथ पानी पीऊंगा, या फिर मैं कोशिश करूंगा कि नहीं पीऊं कल सुबह तक। अब नहीं, जब आपको प्यास लग रही है तो आपको स्टार्टिंग में 4-5 दिन तो खाने के साथ ही पीना होगा। अगर आप राइट नाउ अगर आप डिहाइड्रेट करते हैं ना, हाँ, तो उसके बाद जैसे आज कल सुबह तक आपने कर लिया तो कल सुबह के बाद फिर खाने के साथ पानी पीना शुरू करना होगा। ठीक है। कल से अगर मैं कर लेता हूँ तो, और अगर नहीं कर पाता हूँ तो मैं तो फिर खाने के खाने के साथ ही साथ पानी। तो कर ही रहे हैं कंटिन्यू, तो उससे आपका 2-3 दिन में प्यास मैनेज हो जाएगा। उसके बाद आराम से छोड़ सकते हैं, फिर आपको दिक्कत नहीं आएगी। ये चीज मुझे समझ में नहीं आई कि जैसे मैंने कल से पानी नहीं पिया है तो मुझे लग रहा है मेरा सलाइवा फॉर्मेशन बढ़ रहा है, लेकिन हाँ, यही होता है। जब मैं पानी पीता हूँ तो मेरा मुंह सूखा हुआ रहता है। ये क्या चीज है? ये क्या होता है कि आपके सेल्स में पानी ज्यादा होता है। ठीक है। तो सेल्स में पानी ज्यादा होता है तो उसकी वजह से जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं सेल्स के अंदर वो परसेंटेज कम हो जाती है, कंसंट्रेशन कम हो जाती है। तो अच्छा। उससे क्या होता है कि ब्लड को जो सप्लाई करना होता है न्यूट्रिएंट्स, उसकी रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, तो ब्लड वॉल्यूम कम होने लगता है। क्योंकि ब्लड को आप ज्यादा सप्लाई करना है तो उसके साथ ब्लड वॉल्यूम कम हो जाती है। जब ब्लड अच्छा। वॉल्यूम कम होती है तो आपको प्यास लगती है। अब आप ओके। पानी नहीं पिएंगे तो सेल्स में पानी जाना बंद हो जाएगा। हाँ। सेल्स में पानी बंद होगा तो आपकी जो रिक्वायरमेंट होगी न्यूट्रिएंट्स की वो खत्म हो जाएगी, क्योंकि सेल्स में पानी कम होने से उसका जो कंसंट्रेशन होता है न्यूट्रिएंट्स का वो बढ़ जाता है। ओके, अगर तो आप किसी इससे। भी चीज में पानी को कम करेंगे हाँ। तो उसका कंसंट जैसे सॉल्ट और पानी है, पानी को हाँ। कम कर देंगे तो उसका सॉल्ट का जो टेस्ट है वो बढ़ जाएगा, उसका कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा। हाँ। तो ये उल्टा होता है, ये जो बोलते हैं ना कि जो आपको नेचुरली सिस्टम में प्यास लगे वो करना चाहिए, जबकि प्यास लगने का सिस्टम ही उल्टा होता है। अगर मेरी आपको नाक। प्यास लग रही है तो इसका मतलब है कि आप ज्यादा पानी पी रहे हैं। प्यास लग रही से ज्यादा पानी पी रहा, मेरी नाक भी बेसिकली, नाक और आंखें भी ड्राई रहती है जिससे मुझे और छींकें आती है, तो शायद मेरा इससे ये नाक जो भी ड्राई आई थोड़ा। सिंड्रोम भी होते हैं, बहुत सी चीजें होती है, माउथ अल्सर भी होता है, बहुत सी चीजें होती हैं जो कि जैसे ही आपका ये बैलेंस ठीक होगा वो भी ठीक हो जाएंगे। ओके, राइट, इसका कोई तो। साइड इफेक्ट नहीं है, बेसिकली इसके लिए आपको अभी तो मेजर प्रॉब्लम स्नीजिंग की है। जब आप ठीक होंगे तो आपको मेरे महीने को के बाद, सर दर्द हो जाता है भयंकर वाला, छींक हाँ छींक के। वही मैं कह रहा हूँ ना कि आपको जो अभी एक चीज दिखाई दे रही है ना, जब आप ठीक होंगे तो महीने 2 महीने बाद फिर आपको 5-6 चीजें और दिखाई देंगी कि ये भी प्रॉब्लम थी वो भी खत्म हो गई। जो प्रॉब्लम्स तो छोटी प्रॉब्लम है जो मेजर प्रॉब्लम्स नहीं तो आज। मुझे और भी है। जो एक प्रॉब्लम और है जिसका कोई इलाज नहीं है पूरी दुनिया में, वो है सर केलॉइड। ऐसी कोई चीज नहीं है जिसका इलाज ना हो, इसी मतलब सिस्टम में मेडिकल सबका होगा। एलोपैथी में इनके पास कोई इलाज नहीं है, सर एलोपैथी। एलोपैथी में किस चीज का है? अब एक चीज बताइए, सर दर्द का नहीं है, स्नीजिंग का नहीं है, किसका है? बुखार का नहीं है? हाँ, अगर होता है किसी को ये बुखार तो होता ही है। ये खाली सिम्टम को डील कर रहा है। सिम्टम को भी कहाँ डील करता है ये? अगर आप, मैं अब कुछ वीडियोस बना रहा हूँ, वेरी आई एम शोइंग कि एक बीमारी होती है, उसकी दवाई लेते हैं, उसकी वजह से 6 बीमारियां और हो जाती हैं, और वो ट्रू। सिस्टमेटिकली कर रहे हैं ये लोग, ये नहीं। अब जैसे जो एसिडिटी होती है, जी, एसिडिटी का जो मेन कारण होता है वो होता है स्टमक एसिड कम हो जाना। ये बिल्कुल। उसकी दवाई देते हैं, उससे स्टमक एसिड और कम हो जाता है। स्टमक एसिड कम होने से इम्यूनिटी खराब होती है, आपके हाँ, इन्फेक्शन का रेट बढ़ जाता है, आपका उसकी वजह से एसिडिटी का चांस बढ़ जाता है। एसिडिटी होगी तो डायबिटीज और ब्लड प्रेशर का चांस बढ़ता है, उससे हार्ट ओके। अटैक और स्ट्रोक का चांस बढ़ता है। एक चीज मैं आपसे और पूछ सकता हूँ, ये केलॉइड्स पे आपने रिसर्च की है, इससे केलॉइड्स पे भी फर्क पड़ेगा क्या? केलॉइड्स का मैं थोड़े दिन पहले देखा था, मैंने किसी ने कांटेक्ट किया था, बट हाँ, उसका फिर फीडबैक वगैरह कुछ बात नहीं हुई ज्यादा। क्योंकि मुझे काफी केलॉइड्स भी हैं, तो मैं ये कर रहा हूँ तो साथ में ये भी पता पड़ेगा कि केलॉइड्स पे भी क्या तो मैं इफेक्ट आ वही रहा कहता हूँ, उसका मेरे पास फीडबैक नहीं है, बट अभी जो रिसेंट फीडबैक्स आ रहे हैं ना, है। अभी जी। किसी का गॉल ब्लैडर स्टोन था तो 15-20 दिन में ही उसका 15 mm से 9 mm हो गया। किसी की किडनी लेफ्ट राइट में दोनों में 5.5 इंच के 5.5 mm के स्टोन थे, वो उसके खत्म हो गए। हाँ, मुझे स्टोन प्रॉब्लम भी है। हाँ, तो वही कह रहा हूँ ना, धीरे धीरे करके आपको धीरे धीरे रियलाइज होगा क्या क्या हो रहा है। ठीक, चलिए, राइट, आज तो मैं ट्राई करता हूँ 36 घंटे वाला करने का, नहीं तो मैं खाने के साथ ले लूंगा जैसा भी। ठीक है, ठीक फिर एक हफ्ते बाद वापस ट्राई करूंगा। थैंक यू सो मच। ठीक, थैंक यू। थैंक यू।